तो नॉइस का प्रॉब्लम आएगा फिर व्हील का कैसेट से, क्योंकि तो सबसे पहले डाउन में चलते हैं साइकिलिंग करते हुए। हो ये तो चुटकियों में ठीक हो जाएगा। 1 नंबर पे, 6 नंबर पे और 7 नंबर पे नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है। जब ये जो प्रॉब्लम होता है ये कैसे होता है, क्यों होता है, प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या आएगा, चुटकियों में हो जाएगा। दोस्तों आइए, क्या करना है, ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ एक स्क्रू को, चलो भाई आज जो है अप डाउन में साइकिलिंग करेंगे। साइकिलिंग करने का जो मज़ा आएगा ना अप डाउन में, बहुत ही ज़्यादा आएगा। और हाँ, अपने पास में तो है गियर साइकिल, तो फिर तो टेंशन लेने वाली बातें नहीं है। तो चलो अप डाउन में साइकिलिंग करते हैं। तो सबसे पहले डाउन में चलते हैं साइकिलिंग करते हुए। ओ भाई साहब, यहाँ तो पैडलिंग मारने का ज़रूरत ही नहीं है। वाह क्या बात है सर, क्या बात है सर, वाह वाह क्या बात है, वाह क्या बात है, मज़ा आ रहा है। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, चलो अब आप में जो है साइकिलिंग करते हैं। ओ हो, अरे भाई साहब ये गिर गए यार, हम तो गजब हो गया। अच्छा चलो कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पर हम चढ़ेंगे, देखते हैं चढ़ पाते कि नहीं इतना बड़ा आप में। फिलहाल हाँ, गियर तो शिफ्ट कर ही लिए हैं। हाँ ठीक है, फर्स्ट क्लास एकदम, मज़ा आ रहा है। ओ भाई साहब, लेकिन नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है गियर से। ये तो आप में ही गियर में से जो है नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है। अच्छा, ये तो आप में ही कर रहा है। थोड़ा प्लेन में चला के देखते हैं तो पहले, गियर में आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है। अरे यार, प्लेन में तो ठीक चल रहा है, गियर में तो नॉइस का प्रॉब्लम नहीं आ रहा, साउंड का प्रॉब्लम। तो भाई साहब ये आप में ही कर रहा है क्या? एक बार और थोड़ा सा ट्राई करते हैं, तो फिर तो दिक्कत हो जाएगा। हाँ ठीक है, अब यहाँ से जो है चढ़ाते हैं, देखते हैं साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है क्या गियर से। अरे भाई साहब, हाँ आ तो रहा है, यानी ये आप में ही इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है। चलो ठीक करते हैं। हाँ ये जगह ठीक है यहाँ पर। चलो अब ये प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा पहले चेक कर लेते हैं। अरे भाई साहब, ये तो चुटकियों में ठीक हो जाएगा। इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है, चुटकियों में ठीक हो जाएगा, कोई बात नहीं। चलो करते हैं अब। अरे यार चुटकियों में क्यों नहीं होगा ठीक। सो दोस्तों, यहाँ तक वीडियो को देख लिए हैं तो सबसे पहले ये कमेंट को पढ़ ले। एक DS सब्सक्राइबर व्यूअर्स ने हमें कमेंट किए हैं, उनका कमेंट जैसा कि आप लोग पढ़ रहे हैं, उनका क्या प्रॉब्लम है। 1 नंबर पे, 6 नंबर पे और 7 नंबर पे नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है जब आप में साइकिलिंग कर रहे हैं। ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या आएगा, चुटकियों में हो जाएगा। दोस्तों आइए, क्या करना है, ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ एक स्क्रू को लूज करना है। ये जो आप देख रहे हैं बोल्ट, ये स्क्रू बोलिए, बोल्ट बोलिए, ये एडजस्ट डिरेलर का बोल्ट होता है। स्क्रू भी बोल सकते हैं, बोल्ट भी बोल सकते हैं। तो इसे क्या करना है, इस तरह से लूज करना है, ठीक है। ये गियर वेयर आपका टाइट होगा, टाइट होगा तो ये जो डिरेलर है इसका सेटिंग जगह में आएगा। सेटिंग अगर गड़बड़ा जाता है, सेटिंग गड़बड़ाने से ही इस तरह का नॉइस का प्रॉब्लम आता है। अगर ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद भी नॉइस का साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो फिर आप लोग कैसे समझ सकते हैं कि ये प्रॉब्लम अब क्यों हो रहा है और कैसे हम लोग ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक चीज़ को समझे, ठीक है। ये देखिए गियर हम शिफ्ट कर रहे हैं, यानी अभी शिफ्ट है, ठीक है। तो चलिए अनशिफ्ट करते हैं। ये देखिए, ये देखिए अनशिफ्ट इजीली हो जा रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन शिफ्ट करने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। ये देखिए, ठीक है, फर्स्ट का शिफ्ट हो रहा है, ठीक है। यानी तो गियर वायर है, ये यहाँ से लूज है, सेटिंग का गड़बड़ाया हुआ है, यानी सेटिंग सही से नहीं है। तो ये इसका सेटिंग को किस तरह से मिलेगा जो नॉइस का प्रॉब्लम ना आए, ये एडजस्ट स्क्रू के द्वारा शिफ्ट करते हैं। तो ये देखिए फंस रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा ये स्क्रू को लूज करेंगे, एडजस्ट स्क्रू के लिए थोड़ा सा लूज किए। लूज करने के बाद ये गियर वायर टाइट हो गया हमारा, और ये देखिए इजीली शिफ्ट हो गया, कोई भी दिक्कत नहीं है। जैसा कि देख रहे हैं, ये देखिए अनशिफ्ट शिफ्ट इजीली हो रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये देखिए फर्स्ट क्लास। आप देखिए यहाँ पर नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा टाइट करेंगे, ठीक है। इस तरह से जो है मिलाया जाता है। ये देखिए थोड़ा सा कर रहा है, और यहाँ पर और थोड़ा सा करेंगे। ये देखिए, ये देखिए नॉइस का प्रॉब्लम कंप्लीट हो गया, खत्म हो गया। ये देखिए इजीली शिफ्ट हो रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये देखिए फर्स्ट क्लास, ये देखिए फर्स्ट क्लास, कोई भी दिक्कत नहीं, जैसा कि आप देख रहे हैं, ठीक है। तो अब हम आप लोग को बताते हैं, यहाँ से अगर आप कंप्लीट कर लिए हैं, डिरेलर का सेटिंग को मिला लिए हैं एडजस्ट स्क्रू के द्वारा,
फिर भी अगर नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा है, ज़्यादा करके आप में ही आता है। आप में क्यों आता है? क्योंकि पैडलिंग का जो थ्रस्ट होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड लगता है, बहुत ही ज़्यादा पैडलिंग पर ताकत लगाना पड़ता है। लेकिन नॉर्मल जगह में ताकत कम लगता है। इसके वजह से एक अलाइनमेंट होता है ये रिम का, दूसरा अलाइनमेंट टायर का होता है, तीसरा अलाइनमेंट जो होता है वो बॉल बेयरिंग का होता है। तो अलाइनमेंट रिम का हो या टायर का हो इससे कोई मतलब नहीं है दोस्तों, लेकिन अगर बॉल बेयरिंग का होता है नॉइज़ का प्रॉब्लम आएगा। शिफ्ट सही से हो जाएगा लेकिन नॉइज़ का प्रॉब्लम आएगा। यहाँ पर जैसा कि ये आप गियर का कैसेट देख पा रहे हैं, ठीक है। ये जो कैसेट है ये आपका 6 स्पीड का है, यानी 6 स्पीड गियर किट हम ये साइकिल में अलग से इंस्टॉल किए हुए हैं। ये साइकिल में गियर नहीं था। अगर आप लोग खुद से अपना साइकिल में, नॉर्मल साइकिल में गियर किट इंस्टॉल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। हमारे चैनल पे ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो बना हुआ है, आप देख करके इजीली कर लेंगे। लेकिन ये जो आप फ्रीव्हील का अंदर का बेयरिंग देख पा रहे हैं, ये बेयरिंग को क्या करना है? टाइट करना है। अंदर का जो ये बेयरिंग है, ये बेयरिंग को टाइट कर देंगे। ये जो प्ले ढक का प्रॉब्लम आएगा चक्का का, ठीक है, चक्का देखिए हमारा फिक्स है, तो ये फिक्स होना चाहिए चक्का। हल्का सा भी प्ले का प्रॉब्लम आएगा, ढक का प्रॉब्लम आएगा तो नॉइज़ का प्रॉब्लम आएगा फ्रीव्हील का कैसेट से। क्योंकि जब चेन शिफ्ट होता है तो माइनर भी अगर टच होता है तो नॉइज़ का प्रॉब्लम आता है। तो माइनर टच ना हो तो ये चक्का को फिक्स कर लेना है। ये हो जाता है दूसरा में पहले आपको सेटिंग का बता दिए, ठीक है, वो आप इजीली कर लेंगे। अगर उससे हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होता तो फिर चक्का को टाइट करना है। उसके बाद क्या करना है? गियर वेयर अगर जाम है तो इसे आपको चेंज कर देना है। अगर जाम नहीं है, गियर वेयर सही है, अगर थोड़ा बहुत जाम है तो इसे फ्री कर लेना है मैकेनिक के ज़रिए से। चौथा में क्या करना है? यहाँ का सेटिंग होता है, एक डिरेलर के पास में एक एडजस्ट स्क्रू यहाँ पर होता है, ठीक है, जो कि हमारा अलग से इंस्टॉल किया हुआ था, यहाँ पर नहीं है। ये आपका नॉर्मल कैटेगरी का डिरेलर है, ठीक है। जो साइकिल के साथ में अटैचबल डिरेलर आता है, जैसे 21 स्पीड का गियर साइकिल, यानी किसी भी कैटेगरी का गियर साइकिल हो, सभी में ये प्रोसेस काम करेगा दोस्तों। अगर आप खुद से कर सकते हैं तो खुद से कर ले, अगर नहीं होता है खुद से तो आप मैकेनिक से दिखवा ले। लेकिन जो प्रॉब्लम होता है वो चक्का प्ले ढक का कारण से होता है, गियर वायर का कारण से होता है, ये स्क्रू एडजस्ट का कारण से होता है, और ये सेटिंग का कारण से होता है। जो यहाँ पर एक स्क्रू दिया जाता है डिरेलर को सेटिंग, यानी डिरेलर किस तरह से सेटिंग होता है, ये देखिए डिरेलर आगे और पीछे हो रहा है, ये देखिए इसका सेटिंग को मिलाया जाता है। यहाँ पर स्क्रू रहता है एक, ठीक है। 21 स्पीड गियर साइकिल है, उसमें आपको डिरेलर में देखने को मिलेगा, सभी में देखने को मिलेगा। बाई चांस साइकिल में नहीं देखने को मिलेगा, जिसमें अलग से इंस्टॉल किया जाता है गियर डिरेलर, ठीक है। ये चीज़ हम आप लोग को अच्छे से बता दिए कि ये जो प्रॉब्लम होता है ये कैसे होता है, क्यों होता है। अगर ये एडजस्ट स्क्रू से हो रहा है तो आप इजीली ठीक कर लेंगे। अगर नहीं समझ में आता तो आप मैकेनिक का मदद जरूर ले, मैकेनिक का हेल्प जरूर ले। खुद से करने जाएंगे तो फिर क्या होगा कि आपका गियर और ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। अगर आपको अच्छा नॉलेज है तब फिर आप खुद से कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं हम एक साइकिल मैकेनिक है और हमारे चैनल पर साइकिल से जुड़ा हुआ नॉलेजफुल वीडियो आप लोग को मिलता है। तो चलिए अच्छे से हम आप लोग को बता दिए हैं, अब हम चलते हैं अपना साइकिल राइड पे और अप डाउन दोनों ही जगह में आज साइकिलिंग करेंगे। और आप लोग को जानकारी मिल गया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।